हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे फिर से एक बार। और आज हम करने वाला है गेमिंग पीसी बिल्ड, जो कि होने वाला है 50,000 के अंदर अंदर। और इसमें हम एक अलग से डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड भी लगाने वाले हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखना। और हम गेमिंग रिलेटेड और पीसी बिल्ड रिलेटेड वीडियो लाते रहते हैं, जैसे कि बजट बिल्ड और अच्छे बेस्ट प्रोडक्ट, माउस, कीबोर्ड, जैसे कि पीसी रिलेटेड एसेसरीज। तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और आज का जो हम पीसी बिल्ड करने वाले हैं वो है AMD के साथ, AMD Ryzen 5। और इस जो कि ये प्रोसेसर है आपको बहुत अच्छी स्ट्रीमिंग, एडिटिंग और गेमिंग भी करवा देगा, कोई भी डाउट नहीं है। और ये पीसी वीडियो कर रहे हैं, इसमें हम अलग से ग्राफिक कार्ड भी लगाने वाले हैं। हमारा 50,000 के अंदर जो बिल्ड बनाने वाले हैं, इसमें बहुत अच्छा बिल्ड बनने वाला है। तो शुरुआत करते हैं हमारे पीसी बिल्ड की। जो कि हमारा पहला कंपोनेंट है वो है AMD Ryzen 5 3600, 6 कोर 12 थ्रेड के साथ आता है। और ये जो इसकी प्रोसेसर की बात करें तो इसकी बेस क्लॉक है 3.6 गीगाहर्ट्ज और मैक्स है 4.2 गीगाहर्ट्ज। और ये 30 MB कैच मेमोरी के साथ आता है और ये 95 वोल्ट TDP के साथ आता है ये प्रोसेसर। और ये प्रोसेसर में आप स्ट्रीमिंग, गेमिंग, सब मल्टीटास्किंग इजी कर सकते हो, मतलब कि। और ये प्रोसेसर है जो कि बजट के अंदर हमारे आता है। उसकी कीमत चल रही है भाई 17,800 रुपये के करीब अमेजोन पे। क्योंकि आप एक बार जाके कोई और से भी चेक कर लेना, ऑफलाइन में भी शायद कम रेट में भी आपको मिल जाए ये प्रोसेसर। क्योंकि अभी के बजट के हिसाब से ये 6 कोर 12 थ्रेड मिल जाते हैं, तो बहुत अच्छा प्रोसेसर है। ये रैम सपोर्ट करता है लगभग 3200 मेगाहर्ट्ज तक, मतलब कि आपको जो मैक्स फ्रिक्वेंसी रैम है वो सपोर्ट कर लेगा। क्योंकि आपको पता है कि सारे AMD के जो जितने भी प्रोसेसर हैं वो 3200 मेगाहर्ट्ज तक रैम सपोर्ट करते हैं और आप इसे ओवरक्लॉक भी कर सकते हो। और ये जो मदरबोर्ड है M4 सॉकेट के साथ चलता है, मतलब कि ये 300 सीरीज, 4 सीरीज या 500 जो सीरीज के जो मदरबोर्ड आते हैं उसके साथ बहुत अच्छी तरह हो जाएगा। और ये जो प्रोसेसर वो शायद ओवरक्लॉक भी हो जाएगा B450 या उस मदरबोर्ड पे, तो आप ले सकते हो। और नेक्स्ट जो है हमारा मदरबोर्ड है जो कि हम यूज़ करने वाले हैं MSI की तरफ से आने वाला B450M Pro। यह जो मदरबोर्ड है हमारे बजट के हिसाब से बहुत अच्छा है, क्योंकि इसके प्राइस जो है 5,500 के करीब है। और इसमें 4 रैम स्लॉट मिल जाते हैं। और इस मदरबोर्ड में आप रैम को ओवरक्लॉक भी कर सकते हो, प्रोसेसर को भी ओवरक्लॉक कर सकते हो। और इसकी जो ये मदरबोर्ड है वो गेमिंग मदरबोर्ड है। इस मदरबोर्ड में आपको HDMI का पोर्ट मिल जाता है, VGA, DVH सारे पोर्ट मिल जाते हैं। लगभग इसमें 6 या 8 USB के पोर्ट भी मिल जाते हैं, लैंड पोर्ट मिल जाता है। इसके अंदर M.2 का भी पोर्ट मिल जाता है। तो आप अच्छी तरह से आप फ्यूचर में M.2 अपग्रेड कर सकते हो। और काफ़ी ज़्यादा USB पोर्ट है, तो आप इसमें आपको बहुत फायदा मिल जाएगा। तो ये मदरबोर्ड मेरे हिसाब से बेस्ट है। और ये जो मदरबोर्ड की प्राइस है वो 5,500 के रुपये के करीब है अमेजोन पे। और नेक्स्ट प्रोडक्ट की जो है हमारा है वो है हम यूज़ करने वाला है वो है रैम, जो कि G.Skill की तरफ से आने वाली रैम है 8 GB की 3200 मेगाहर्ट्ज वाली। और इसकी कीमत करीब 2900 रुपये है। और ये रैम इसलिए ली है क्योंकि ये अच्छी रैम है, आप अपग्रेड कर सकते हो, क्योंकि ये कम रेट में हमें मिल रही है। तो हम इसे यूज़ कर सके। बाकी आप कोर्सियर या दूसरी कोई भी कंपनी की रैम लगा सकते हो। ये हमें कम मिल रही थी, कम रेट में, मैंने इसलिए ये यूज़ की है। नेक्स्ट जो हम बात करने वाले हैं, इस बिल्ड में हम SSD यूज़ करने वाले हैं, जो कि हार्ड डिस्क यूज़ नहीं करने वाला है। क्योंकि SSD से आपका जो PC है वो बूट ज़्यादा हो जाएगा, हमें स्पेस कम मिलेगी, मतलब। और हमें चाहिए तो हम एक एक्सटर्नल हार्ड डिस्क लगा सकते हैं, आपको गेम स्टोर करना है तो। और इसमें हम यूज़ करने वाले हार्ड डिस्क SSD वो है क्रूशियल की तरफ से आने वाली है। और ये कभी 2600 रुपये के करीब मिल जाती है। उसका जो रेटिंग है वो करीब 50,000 के करीब ऊपर है, अच्छा फीडबैक है, इसलिए मैंने ये यूज़ की है इस PC बिल्ड में। क्रूशियल की 240 GB वाली SSD है। नेक्स्ट जो है हमारा प्रोडक्ट है वो है हम यूज़ करने वाले हैं ग्राफिक कार्ड। मैं बोला था इसमें हम अलग से ग्राफिक कार्ड यूज़ करने वाले हैं, ताकि ग्राफिक कार्ड का प्राइस तो अभी हाई चल रहे हैं। तो अभी हमने NVIDIA का T400 जो कि 2 GB वाला वेरिएंट लिया है, वो 8,000 के करीब हमें मिल जाता है। तो आप चाहे तो इसका 4 GB वाला वेरिएंट भी ले सकते हैं, T600, जो कि वो आपको 1080p लेवल की गेमिंग करवा देगा, अच्छा फ्रेम रेट पे ये भी करवा देगा।
क्योंकि वो अभी अमेजोन पे अवेलेबल नहीं था, इसलिए मैं ये सजेस्ट कर रहा हूँ। आपको बजट और ज़्यादा है तो आप थोड़ा ऊपर जाके आप ले सकते हो 1650 सुपर जैसा। और नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं जो कि है पावर सप्लाई हम यूज़ करने वाले हैं। गीगाबाइट की तरफ से आने वाले 450 वोल्ट की पावर सप्लाई यूज़ करने वाले हैं। ये 80+ ब्रॉन्ज की है और ये 2500 रुपये की आपको मिल जाती है। आप अच्छा खासा पीसी गेमिंग पीसी बना रहे हो तो सर आपको एक अच्छा खासा पावर सप्लाई होना भी ज़रूरी है, जिससे कि आपको कोई अपग्रेड करना चाहते हैं ग्राफिक कार्ड या कोई अदर कंपोनेंट, तो आपको ऊपर पावर जो लोड है वो कम मिले और आपका प्रोसेसर है जो भी है वो पावर सप्लाई अच्छा होगा तो लोड कम रहेगा और आपका काम चलता रहेगा। नेक्स्ट जो है हम यूज़ करने वाले हैं वो है चिप्ट्रॉनिक्स की तरफ से आने वाला MX5 RGB मिड टावर, जो कि ये एक RGB कैबिनेट है। उसमें फ्रंट में एक स्ट्रिप लाइट RGB लाइट मिल जाती है और पीछे एक फैन मिल जाता है RGB वाला। इसकी कीमत करीब 2800 रुपये है और जो पावर सप्लाई है उसकी कीमत 2500 रुपये है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अब मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में अपनी